टूथ पाउडर दांत कुदरत का अनमोल तोहफा है। एक्टिव टूथ पाउडर को मियारी तरीके से बनाया गया है। दांतों का कीड़ा, मुंह की बदबू, मुंह का आसानी से ना खुलना, गुटखे जर्दे खाने वाले लोगों के लिए आजमाइश शर्त है। मसूड़ों का अल्सर जैसे मर्ज के रोकथाम के लिए बहुत मुफीद पाया गया। जो लोग दांतों के अमराज से महफूज रहना चाहते हैं, एक्टिव टूथ पाउडर का इस्तेमाल बहुत जरूरी है। एक्टिव टूथ पाउडर। आदाब नाजरीन, मैं मोहम्मद आजम RH9 न्यूज में आपका खैर मकदम है।
नाजरीन इजाजत दीजिए और बने रहिए हम सब की आवाज RH9 न्यूज के साथ। चैनल को लाइक कीजिए, जितना हो सका ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। खुदा हाफिज।